Now we are coming to the peripheral devices. Peripheral, as the name suggests, means कि ऐसे डिवाइसेस जो एक्सटर्नली बाहर से पेरिफेरी से कनेक्टेड होंगे किसी भी कंप्यूटर को, कंप्यूटर के बाहर से जो भी डिवाइसेस कनेक्ट होंगे, दीज आर कॉल्ड पेरिफेरल डिवाइसेस ऑफ अ कंप्यूटर. वी हैव थ्री कैटेगरीज ऑफ पेरिफेरल डिवाइसेस. वन इज इनपुट डिवाइस, अनदर इज आउटपुट डिवाइस, अनदर इज पेरिफेरल डिवाइसेस. इनपुट डिवाइसेस, जैसे मैंने आपको अभी बोला कि किसी भी कंप्यूटर से प्रोसेसिंग करवाने के लिए हमें इनपुट देने की जरूरत है, और साथ में जब उस डेटा की प्रोसेसिंग हो, उसको कन्वर्ट होगा वो इंफॉर्मेशन में, तो यूजफुल इंफॉर्मेशन जो है वो हमारे पास हो आनी भी चाहिए. दैट विल कम टू अस थ्रू आउटपुट डिवाइसेस. वी हैव अदर पेरिफेरल डिवाइसेस आल्सो अदर देन इनपुट एंड आउटपुट डिवाइसेस, तो वो आएंगे अदर पेरिफेरल्स में. एज यू कैन लुक एट दिस डायग्राम, ये कंप्यूटर है, बेसिक कंप्यूटर, इसके साथ कीबोर्ड अटैच्ड है, तो कीबोर्ड विल वर्क एज इनपुट डिवाइस. वी हैव अ स्कैनर हियर, we have a modem here, we have a mouse here, we have a microphone and speaker, we have printer, we have trackball, we have computer projector. ये सारे जो है peripheral devices हैं. इनमें से कुछ input devices हैं, कुछ output devices हैं. हम उनकी detail में जाएंगे in coming slide. Input devices. Input devices accept data and instructions from the user. Following are the examples of various input devices which are connected to the computer for this purpose. जैसे मैंने आपको कहा कि किसी भी कंप्यूटर को जो है डेटा देने के लिए हमें इनपुट डिवाइसेस की जरूरत पड़ती है, या इंस्ट्रक्शंस देने के लिए वी नीड इनपुट डिवाइसेस विच आर कनेक्टेड टू द कंप्यूटर. हेयर आर सम कैटेगरीज ऑफ इनपुट डिवाइसेस. वन इज कीबोर्ड, अनदर इज माउस. आप लोग फेमिलियर होंगे विद कीबोर्ड, विद माउस. यू मे नॉट बी फेमिलियर विद जॉयस्टिक, लाइट पेन, ट्रैक बॉल, टच स्क्रीन, वी ऑल आर फेमिलियर विद दिस, स्कैनर, ग्राफिक टेबलेट, माइक्रोफोन, मैग्नेटिक इंक रिकॉग्निशन, ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर, बार कोड रीडर एंड ऑप्टिकल मार्क रीडर. नाउ वी विल लुक एट दिस डायग्राम. वी हैव टच स्क्रीन हियर. एज वी ऑल नो, हमारे फोन्स में जनरली स्मार्टफोन्स में टच स्क्रीन होता है, हम डायरेक्टली इनपुट दे सकते हैं यूजिंग टच स्क्रीन. वी हैव कैमरा हियर, वी कैन गिव ग्राफिकल इनपुट टू द कंप्यूटर यूजिंग कैमरा. वी हैव स्कैनर, वी कैन स्कैन डॉक्यूमेंट्स यूजिंग स्कैनर. We have microphone, we can give audio input to the computer using microphone. We have trackball here, you can give sensory information to the computer using trackball. We have mouse, mouse is also used to give sensory information to the computer. We have keyboard, keyboard can be used for alpha and numeric input to the computer system. Web camera, we can give video or image input to the computer system. We have a joystick also. Now coming to the most commonly used popular input device of a computer system, that is keyboard. इससे आप सब वाकिफ होंगे, ये हम सब यूज करते हैं. We have two types of keyboards generally available. One is which is connected to the port and another is USB. We are generally nowadays using USB keyboards. Keyboard is the most common and very popular input device which helps us to input data to the computer. The layout of the keyboard is like of a traditional typewriter, although there are some additional keys provided for performing additional functions. जैसे कि आपको पता है ये जो keyboard है, इस पे generally इसका layout वैसा ही होता है जैसे कि traditional typewriter का होता था. इसमें सारी keys होती हैं, इसमें numeric keys भी होती हैं, alphanumeric keys we have, and we have some keys to move up, page down, and we have some function keys also. We have backspace, we have enter, we have shift, we have screen. Shortcut key. We have a lot of keys in this. All these keys are used to input information. Like we are here mentioning, keyboards are of two sizes, 84 keys or 101 or 102 keys, but also nowadays 104 keys or 108 keys are also available for Windows and Internet. So keyboard kis liye use hota hai? Alphanumeric input dene ke liye computer ko. Mouse. Mouse is the most popular pointing device. We all are familiar with mouse. It is very famous cursor controlling device having a small palm size box with round ball at its base. Ab aajkal zaruri nahi hai ki iske base pe jo hai round ball ho. We are using optical mouses also. It sends the movement of mouse and sends corresponding signals to the CPU when the mouse buttons are pressed. Jaise hi hum mouse ko scroll karte hain ya fir iske buttons press karte hain, left button,
this is scroll, this is left button, this is right button, this is cordless mouse, this is also works in the similar manner, left right key hoti hai isme, this is optical mouse, we have a dongle here jo ki connect hoga computer ke USB port ke sath mein. तो कॉर्डलेस माउस का यही है, वायरलेस माउस जो है उसकी तार नहीं होती है, बाकी काम वैसे ही करता है. वी हैव लेफ्ट क्लिक, वी हैव राइट क्लिक, वी हैव ऑप्टिकल माउस आल्सो व्हिच डजंट हैव बॉल एट द बेस बट दे वर्क विद द सिमिलर फंक्शनैलिटी. तो माउस का काम क्या है, सेंसरी पॉइंटिंग डिवाइस है ये. जनरली इट हैज टू बटन्स कॉल्ड द लेफ्ट एंड राइट बटन एंड अ व्हील इज प्रेजेंट इन बिटवीन द बटन्स. अ माउस कैन बी यूज्ड टू कंट्रोल द पोजीशन ऑफ द कर्सर. ये हम यूज करते हैं पोजीशन जो कर्सर की है उसको जो है चेंज करने के लिए, उसको कंट्रोल करने के लिए स्क्रीन पे. लेकिन इसको जो है टेक्स्ट एंटर करने के यूज में नहीं ला सकते हैं. वी कैन नॉट एंटर टेक्स्ट यूजिंग माउस. व्हाट आर द एडवांटेज ऑफ यूजिंग माउस? इट इज इजी टू यूज, इट इज नॉट वेरी एक्सपेंसिव, इट मूव्स द कर्सर फास्ट देन द एरो कीज ऑफ द कीबोर्ड. जैसे हमारे पास जो कीबोर्ड पे एरो कीज होती है उनसे ये फास्ट जो है इसका ऑपरेशन होता है. देन वी हैव जॉयस्टिक. You may not be familiar with this kind of device, but it is used to for cursor position. It is also a pointing device like mouse. Mouse की तरह ही होता है ये. ये use होता है cursor position को जो है monitor screen पे control करने के लिए. It is like a stick. This stick, you can see, this stick is moved in different directions. It has a spherical ball at its lower and upper ends. The lower spherical ball moves in the socket. The joystick can be moved in all four directions. इसको गियर की तरह जैसे आपने देखा होगा, इसको आप किसी भी डायरेक्शन में मूव कर सकते हो. The function of the joystick is similar to that of mouse, लेकिन mainly जो ये यूज होती है, it is used in computer aided design and computer games जो होती है, जिसमें sensory information को बहुत ही precisely input करना पड़ता है, उसमें ये यूज होती है. Then we are coming to the light pen. Light pen is also a pointing device. It is similar to a pen. It is used to select a displayed menu item or draw pictures on the monitor screen. जैसे आपको कोई डायग्राम प्रिंट करनी है, डायग्राम आपको कोई इनपुट करनी है मॉनिटर स्क्रीन पे, तो आप डायरेक्टली जो है लाइट पेन को यूज कर सकते हो. या कोई मेन्यू आइटम आपको सिलेक्ट करना है, जैसे आजकल टच से आप करते हो, वैसे ही पहले जो है ज्यादा लाइट पेन यूज होता था. इट कंसिस्ट ऑफ अ फोटो सेल एंड एन ऑप्टिकल सिस्टम प्लेस्ड इन स्मॉल ट्यूब. ये जो ट्यूब है यहाँ पे, इसमें होता है ऑप्टिकल सिस्टम. व्हेन द टिप ऑफ द लाइट बटन इज मूव्ड ओवर द मॉनिटर स्क्रीन, इस टिप को जब यूज करते हैं हम, इसको जब स्क्रीन के ऊपर हम मूव करते हैं और बटन प्रेस करते हैं, वो जो फोटो सेल सेंसिंग एलिमेंट्स होते हैं वो डिटेक्ट करते हैं स्क्रीन की लोकेशन को और कॉरस्पॉन्डिंग सिग्नल जाता है सीपीयू को. सपोज इफ यू क्लिक, जैसे टच स्क्रीन पे आजकल आप डायरेक्टली सिलेक्ट करते हो, लाइट पेन भी वैसे यूज होता है, ये ऑप्टिकल जो है डिवाइस. Then we are coming to the trackball. You may not be familiar with this device. Commonly used nahi hota. It is also an input device that is mostly used in notebook or laptop computer instead of mouse. Mouse ke badle use kiya ja sakta hai notepad mein ya laptop computer mein. Ye ek ball hai jo ki half insert hoti hai aur isko hum jo hai finger se move kar sakte hain. The pointer can be moved using fingers. It also works like mouse. इससे कर्सर की पोजीशनिंग आप कंट्रोल कर सकते हो ऑन द मॉनिटर स्क्रीन. Since the whole device is not moved, a trackball requires less space than mouse. इसका यही एडवांटेज है कि इसकी जगह ये कम लेता है किससे, माउस से, क्योंकि ये पूरा जो है मूव नहीं होता है. Trackball comes in various shapes like a ball, a button or a square. That means it can come in various shapes also. Then we are coming to the scanner. Scanner is an important input device. You may be familiar with this device. स्कैनर से क्या हम कर सकते हैं, ये जैसे आपने देखा होगा फोटोस्टैट मशीन जैसे होती है, वैसे ये भी काम करता है. ये क्या करता है, जो हम इसके अंदर जो है इनपुट देते हैं, कोई भी पेपर या जैसे बुक हो गई या फिर कोई इमेज है, फोटोग्राफ है हमारे पास, ये उसकी कॉपी करके उसको कैप्चर करता है और उसको डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट करके उसको जो है कंप्यूटर में सेव करता है. जो इमेज इससे हम कर सकते हैं स्कैन, उसको एडिट भी किया जा सकता है, उसको प्रिंट भी किया जा सकता है, उसको फर्दर यूज में भी ला जा सकता है. स्कैनर इज एन इनपुट डिवाइस विच वर्क्स लाइक अ फोटोकॉपी मशीन. इट इज यूज्ड व्हेन सम इंफॉर्मेशन इज अवेलेबल ऑन पेपर एंड इट हैज टू बी डिजिटाइज्ड, इट हैज टू बी स्टोर्ड इन कंप्यूटर. फॉर एग्जाम्पल वी हैव अ इमेज, फॉर एग्जाम्पल वी हैव अ फोटोग्राफ, वी नीड टू एडिट इट इन कंप्यूटर, वी नीड टू प्रोसेस इट इन कंप्यूटर, वी नीड टू सेंड इट वाया ईमेल टू समबडी. What we will do, we will scan that image
And then that image can be further edited or stored or transferred to another computer or sent via email or anything like that. Then we're coming to the digitizer. What is digitizer? As the name suggests, it's an input device which converts analog information into digital form. You are aware with analog information, what is analog information? And you're also aware with digital, what is digital data? Digital is in the binary form, 0 or 1. Analog can be anything. It can be power signal or something else. What digitizer does, it converts a signal from the television or a camera. Jo camera ya television se signal aati hai, that is generally in analog form. It can convert it into digital form to be stored on the computer. As you all know, computers sirf digital information ko process karta hai. It can only store digital information. तो जब भी हमें टेलीविजन या कैमरा या किसी भी एनालॉग डिवाइस से कोई सिग्नल जो है उसको प्रोसेस करना हो या स्टोर करना हो कंप्यूटर के, वी कैन यूज डिजिटाइजर टू डिजिटाइज दैट इंफॉर्मेशन फर्स्ट, देन वी कैन इट कैन बी यूज्ड बाय कंप्यूटर टू क्रिएट अ पिक्चर ऑफ व्हाटएवर द कैमरा हैज बीन पॉइंटेड एट. फॉर एग्जांपल अगर हम कैमरा की बात करें तो कैमरा ने जो पिक्चर जो है जिस पे पॉइंट किया था, डिजिटाइजर उस पिक्चर को कन्वर्ट कर सकता है डिजिटल फॉर्म में, एंड देन वी कैन save it, process it, print it, whatever needed. Digitizer is also known as tablet or graphics tablet, as it converts graphics or pictorial data into binary inputs. A graphic tablet as digitizer is used for fine working of drawing and image manipulation applications. ये generally drawing applications में use होती हैं, जहाँ पे के fine works होते हैं, ऐसे works होते हैं कि जिनका sensory input बहुत ही delicate और important हो. Then we are coming to the microphone. Microphone is an input device which can input sound to the computer to be stored in digital form. Microphone, as we all know, mic से क्या करते हैं हम, उससे हम जो है sound input करते हैं. अब ये जो computer का microphone होता है, it also converts that sound signal, analog signal, into the digital form so that it can be saved on computer. जैसे हम record करेंगे कोई आवाज़ अपनी, फिर उसको कंप्यूटर में सेव करना होगा, फर्दर एडिट करना होगा, कुछ भी करना होगा उसके साथ में, या फ्यूचर में सुनना होगा हमें, तो माइक्रोफोन कैन बी यूज फॉर दैट पर्पस. माइक्रोफोन इज यूज फॉर वेरियस एप्लीकेशन सच एज एडिंग साउंड टू अ मल्टीमीडिया प्रेजेंटेशन और फॉर मिक्सिंग म्यूजिक और एज करंटली आई एम यूजिंग टू इनपुट माई वॉइस टू दिस लेक्चर. माइक्रोफोन, आई एम यूजिंग माइक्रोफोन. देन कमिंग टू द टच स्क्रीन, दिस इज द मोस्ट फैमिलियर input device our generation is currently using with our smartphones. We are all familiar with this technology. Touch screen se hum directly, jaise yahan pe dikha rahe hain, yahan pe directly jo hai hum touch screen se finger se jo hai commands issue karte hain. Touching one button, jis button pe hum click karenge usko hum right click, left click kar sakte hain, double click kar sakte hain, apni choice se buttons ko drag drop kar sakte hain. We can draw on screen. We can enter text on screen. तो टच स्क्रीन से हम इनपुट दे सकते हैं, हम कुछ भी जो है सिलेक्ट कर सकते हैं. जैसे हम देखते हैं कि टच स्क्रीन ATMs में इंस्टॉल होता है, आप सिलेक्ट कर सकते हो अपना अकाउंट नंबर. वी कैन ऑपरेट आवर अकाउंट बाय जस्ट टचिंग स्क्रीन. देन कमिंग टू अनदर इनपुट डिवाइस, दैट इज मैग्नेटिक इंक कार्ड रीडर, MICR डिवाइस. MICR इनपुट डिवाइस इज जनरली यूज बाय बैंक्स. जो बैंक में बहुत सारी चेक्स होती हैं, रादर देन प्रोसेसिंग इट मैन्युअली, वी कैन प्रोसेस MICR चेक्स यूजिंग MICR डिवाइसेस. वी हैव MICR नंबर ऑन चेक्स, जिस कोड्स, और इस पे बैंक का कोड भी होता है, चेक नंबर भी होता है, तो वो कुछ डिजिट्स नीचे लिखे होते हैं चेक पे. उससे क्या हम कर सकते हैं, MICR से उन चेक्स को हम डायरेक्टली प्रोसेस कर सकते हैं, डायरेक्टली उनका इनपुट ले सकते हैं यूजिंग MICR डिवाइसेस. उसमें एक स्पेशल काइंड की इंक होती है जो कि मैग्नेटिक मटेरियल से बनी होती है और मशीन रीडेबल होती है. ये जो प्रोसेस है ऑफ रीडिंग मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन, दिस इज कॉल्ड मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन. दिस प्रोसेस, द मेन एडवांटेज ऑफ MICR इज दैट इज इट्स फास्ट एंड इट इज लेस एरर प्रोन. जैसे कि मैनुअली चेक्स एंटर करने में कोई भी डेटा गलत हो सकता है और इतना फास्ट नहीं हो सकता. ये बल्क में जो है जनरली यूज होता है बल्क चेक्स के लिए. Now coming to another input device, that is OCR, optical character reader. OCR is an input device used to read a printed text.
OCR हम यूज करते हैं टू रीड प्रिंटेड टेक्स्ट। OCR जैसे आप हम बोलोगे कि स्कैनर भी हम यूज कर सकते हैं।